क्या आपको बार बार छींक आती है, नाक बहती है या एलर्जी परेशान करती है? तो शायद आपने सिट्रीजिन का नाम सुना होगा, लेकिन क्या आप जानते हैं यह दवा शरीर में बनने वाले हिस्टामिन को ब्लॉक करती है, जिससे एलर्जी के लक्षण जैसे छींक, खुजली और नाक बहना कम हो जाता है। इसे आमतौर पर एलर्जिक राइनाइटिस और स्किन एलर्जी में दिया जाता है, लेकिन ध्यान रखें इसे लेने के बाद नींद या सुस्ती भी हो सकती है, इसलिए ड्राइविंग या भारी काम से बचे। और याद रखें कोई भी दवा डॉक्टर की सलाह से ही ले। वीडियो अच्छी लगी हो, इन्फॉर्मेटिव लगे तो लाइक, शेयर